मगन हुए सौमित्र चित्र सम, नेत्र निमिलित एक निमेष, फिर आंखें खोले तो यह क्या, अनुपम रूप अलौकिक वेश। अब शुरू होती है कहानी शूर्पणखा के आने की। लक्ष्मण बैठे बैठे ये सब सोच रहे हैं रात्रि में, तभी शूर्पणखा आती है। तो अब उनका वर्णन देखिए। चकाचौंध सी लगी देख कर प्रखर ज्योति की वह ज्वाला, निसंकोच खड़ी थी सम्मुख एक हास्य वदनी वाला। रत्नाभरण भरे अंगों में ऐसे सुंदर लगते थे, जो प्रफुल्ल वल्ली पर सौ सौ जुगनू जगमग जगते थे। थी अत्यंत अतृप्त वासना दीर्घ दीर्घों से झलक रही, कमलों की मकरंद मधुरिमा मानो छवि से छलक रही। किंतु दृष्टि थी जिसे खोजती, मानो उसे पा चुकी थी। भूली भटकी मृगी अंत में अपनी ठोर आ चुकी थी। कटी के नीचे चुकुर जाल में उलझ रहा था बायां हाथ, खेल रहा हो जो लहरों से लोल कमल भौरों के साथ। दायां हाथ लिए था सुरभित चित्र विचित्र सुमन माला, टांगा धनुष की कल्पलता पर मनसिज ने झूला डाला। पर संदेह दोल पर ही था, लक्ष्मण का मन झूल रहा। भटक भावनाओं के भ्रम में भीतर ही था भूल रहा। पड़े विचार चक्र में थे वे, कहाँ न जाने कूल रहा। आज जागृत सुपनशाली है, सम्मुख कैसा फूल रहा। देख हुने विस्मित विशेष वह, सुस्मित वदनी ही बोली। रमणी की मूर्त मनोज्ञ थी, किंतु न थी सूरत भोली। शूरवीर होकर अबला को देख सुभग तुम थकित हुए, संस्कृति की स्वाभाविकता पर चंचल होकर चकित हुए। प्रथम बोलना पड़ा मुझे ही, पूछी तुमने बात नहीं। इससे पुरुषों की निर्ममता होती क्या प्रतिभास नहीं। संभल गए थे अब तक लक्ष्मण, वे थोड़े से मुस्काए। उत्तर देते हुए उसे फिर निज गंभीर भाव लाए। सुंदरी मैं सचमुच विस्मित हूँ, तुमको सहसा देख यहाँ। ढलती रात अकेली अबला, निकल पड़ी तुम कौन कहाँ। पर अबला कहकर अपने को तुम प्रगल्भता रखती हो। निर्ममता निरीह पुरुषों में निसंदेह निरखती हो। पर मैं ही यदि पर नारी से पहले संभाषण करता, तो छिन जाती आज कदाचित पुरुषों की सुधर्म परता। जो हो पर मेरे बारे में बात तुम्हारी सच्ची है। चंडी क्या कहूँ तुमसे मेरी ममता कितनी कच्ची है। माता पिता और पत्नी की, धन की धाम धरा की भी, मुझे न कुछ भी समता व्यापी। जीवन परंपरा की भी एक, किंतु उन बातों से क्या, फिर भी हूँ मैं परम सुखी। ममता तो महिलाओं में ही होती है हे मंजुमुखी। शूरवीर कहकर भी मुझको तुम जो भीरु बताती हो, इससे सूक्ष्म दर्शिता ही तुम अपनी मुझे जताती हो। भाषण भंगी देख तुम्हारी हाँ मुझको भय होता है। प्रमदे तुम्हें देख वन में यो मन में संशय होता है। कहूँ मानवी यदि मैं तुमको, तो वैसा संकोच कहाँ। कहूँ दानवी तो उसमें है, यह लावण्य की लोच कहाँ। वन देवी समझूँ तो वह तो होती है भोली भाली। तुम ही बताओ कि तुम कौन हो, हे रंजित रहस्य वाली। केवल इतना कि तुम कौन हो, बोली वह हा निष्ठुर कांत। केवल इतना कि तुम कौन हो, बोली वह हा निष्ठुर कांत। यह भी नहीं चाहती हो क्या, कैसे हो मेरा मन शांत। मुझे जान पड़ता है तुमसे आज छली जाऊंगी मैं, किंतु आ गई हूँ जब तब क्या सहज चली जाऊंगी मैं। समझो मुझे अतिथि ही अपना, कुछ आतिथ्य मिलेगा क्या। पत्थर पिघले किंतु तुम्हारा, तब भी हृदय हिलेगा क्या। किया अधर दंशन रमणी ने, लक्ष्मण फिर भी मुस्काए। मुस्का कर ही बोले उससे, हे शुभ मूर्ति मति माए। तुम अनुपम ऐश्वर्यवती हो, एक अकिंचन जन हूँ मैं। क्या आतिथ्य करूँ लज्जित हूँ, वनवासी निर्धन हूँ मैं। रमणी ने फिर कहा कि मैंने भाव तुम्हारा जान लिया।
जो धन तुम्हें दिया है विधि ने देवों को भी नहीं दिया। किंतु विराग भाव धारण कर बने स्वयं यदि तुम त्यागी, तो ये रत्नाभरण वार दूं तुम पर मैं हे भड़भागी। धारण करूं योग तुम साही भोग लालसा के कारण, पर कर सकती हूँ मैं यों ही विपुल विघ्न बाधा वारण। इस व्रत में किस इच्छा से तुम व्रती हुए हो बतलाओ, मुझ में वह सामर्थ्य है कि तुम जो चाहो सो सब पाओ। धन की इच्छा हो तुमको तो सोने का मेरा भूभाग, शासक भूप बनो तुम उसके त्यागो यह अति विषम विराग। और किसी दुर्जय वैरी से लेना है तुमको प्रतिशोध, तो आज्ञा दो उसे जला दे काला नल सा मेरा क्रोध। प्रेम पिपासु किसी कांता के तपस्कूप यदि हंते हो, तो सचमुच ही तुम भोले हो क्यों मन को यूं हंते हो। अरे कौन है वार न देगी जो इस यौवन धन पर प्राण, खोवो इसे न यों ही हाहा करो यतन से इसका त्राण। किंतु हेतु संसार भार सा देता हो यदि तुमको ग्लानि, तो अब मेरे साथ उसे तुम एक और अवसर दो दानी। लक्ष्मण फिर गंभीर हो गए बोले धन्यवाद धन्य। लक्ष्मण फिर गंभीर हो गए बोले धन्यवाद धन्य। ललना सुलभ सहानुभूति है निश्चय तुम में नृपकन्ने, साधारण रमणी कर सकती है ऐसे प्रस्ताव कहीं, पर मैं तुमसे सच कहता हूँ कोई मुझे अभाव नहीं। देखिए भारत का चरित्र, इतना ऊंचा चरित्र कि काली अंधेरी रात और सामने एकांत के अंदर वन में एक घूमती हुई सुंदर कन्या खुद प्रस्ताव लेकर के आई है, लेकिन लक्ष्मण उससे बात तक नहीं कर रहे हैं। और आप देखेंगे कि वो ठुकरा ही देते हैं उस प्रस्ताव को।